एसपीजी कमांडो का भोकाल आज हम आपको दिखाएंगे। जब ये कमांडो गाड़ी से बाहर आते हैं तो इनकी टेंशन बढ़ जाती है। एसपीजी कमांडोज अपने कानों में ईयर प्लग क्यों लगाते हैं और प्रधानमंत्री से पहले स्पेशल प्रोटेक्शन के जवान गाड़ी से बाहर क्यों निकलते हैं? दोस्तों, एसपीजी जवानों के कानों में लगी ब्लूटूथ से सारे कमांडोज आपस में बात करते हैं। सब ठीक है या नहीं? राइट का सिग्नल मिलते ही प्रधानमंत्री को कार से बाहर निकाला जाता है। सभी कमांडोज को संकेत दिए जाते हैं, सतर्क हो जाएं। एसपीजी के जवान हर वक्त अटैकिंग मोड पर रहते हैं। जब तक मोदी कार के अंदर होते हैं तब तक मोदी के रखवाले चैन की सांस ले पाते हैं, लेकिन जब मोदी कार से बाहर आते हैं तो एसपीजी की टेंशन 80% बढ़ जाती है।